ये रेडियन गाड़ी हमारे पास आई है, टीवीएस की रेडियन। इसकी हमें क्लिच प्लेट डालनी है, क्लिच प्लेट इसकी खराब है। तो जब क्लिच हमने खोला इसका तो उसके अंदर ये हब है क्लिच और ये सेंटर है, तो ये भी दोनों खराब है। मगर गाड़ी वाले थोड़े महंगे हैं तो अभी नहीं पड़ पा रहे हैं, खाली क्लिच प्लेट हमारी डाल दो। तो हमने ये डाला, तो हमने ये चेक किया। आपका देखिए ये जो होते हैं इसको चेक कीजिए, इसको इस तरीके से ये किनारी यहाँ थोड़ी सी ऊपर हो जाती है, ये कट जाते हैं। तो अगर ये नहीं डाल रहे हैं तो आप इन्हें रेती से इस तरीके से किनारे इनकी घिस दें, इस तरीके से, तो ये बिल्कुल प्लेन में आ जाएगा, लेवल के हिसाब से आ जाएगा। तो ये क्लिच प्लेट हमारी कुछ दिनों तक चल जाएगी और फिर गाड़ी हमारी थोड़ी भागेगी भी सही, पिकअप भी अच्छा लेगी गाड़ी।